वॉशिंग मशीन भाजपा हुआ पुराना, बीजेपी के डर्टी मशीन के बारे में सुना? हुआ यूं कि बीजेपी बीकानेर के फॉर्मर माइनॉरिटी सेल चीफ उस्मान गानी ने एक इंटरव्यू में मोदी की आलोचना कर दी कि मोदी मुसलमानों को घुसपैठिए बोलते हैं, ज्यादा बच्चों वाले ताने मारते हैं। अरे फाइनली अपने समाज के सामने तो जवाब उन्हें देना पड़ता है। उस्मान गानी की बातें बीजेपी ने सुनी और तुरंत एक्शन भी लिया। नहीं, मोदी ने अपने शब्द वापस नहीं लिए, उल्टा उस्मान को बीजेपी से 6 साल के लिए पार्टी से बाहर निकाल दिया। उधर बीकानेर पुलिस ने उस्मान भाई के घर के सामने पुलिस जीप भेज दी एज अ प्रिकॉशन। उस्मान जब थाने गए ये पूछने के लिए कि जीप क्यों भेजी, तो उन्हें ही जेल में डाल दिया ब्रीच ऑफ पीस के आरोप में। तो जहां बीजेपी के अंदर आने वाले अपने आप को साफ पाते हैं, केस क्लोज हो जाते हैं, वहीं बाहर जाने वाले गंदे और अपने आप को जेल में पाते हैं। हुआ ना असली डर्टी मशीन।